पहले खूब मूंगफली चबाई, खूब खाई और खूब नाचे, फिर ठुमके लगा लगा करके। और ये ध्यान नहीं रहा कि मूंगफली खाने के बाद पानी नहीं पीना चाहिए। पहले तो खूब मूंगफली खाई और ऊपर से 2 गिलास सटका करके पानी पी गए। तो अब तो भुगतना तो पड़ेगा ही है। दुनिया की खांसी हाल ठीक कर देते हैं, लेकिन अपनी खांसी ठीक नहीं कर पा रहे। हाँ, और किसी को खांसी हो जाए तो हाल ही खांसी ठीक होती है। तो खांसी थोड़ी दिक्कत सी तो दे ही रही है। आकर के अदरक और शहद गर्म करके ले लेंगे, 2 बार हो ही जाएंगे ठीक। हाँ, बस आज की और थोड़ी सी दिक्कत सी हुई है।